हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कंप्यूटर आइडिया यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज आप जो वीडियो देख रहे हैं वो है पुटाना का वाईफाई डोंगल का रिव्यू। तो फ्रेंड, इसका ओरिजिनल प्राइस है 999, पर फ्रेंड्स आपको इसको 450 रुपया में आप इसे ख़रीद सकते हैं। फ्रेंड, बता दे रहे ये सबसे अच्छा वाईफाई डोंगल है। फ्रेंड, सबसे पहली बात है कि आपको इसमें ड्राइवर का कोई झमेला नहीं है। एक बार आप ड्राइवर इंस्टॉल कर ले अपने कंप्यूटर में, उसके बाद अब मान लीजिए कि आपका ड्राइवर डिलीट भी हो जाता है तो ये पुटाना अपने आप ड्राइवर इंस्टॉल कर लेता है। तो फ्रेंड्स, इसका ओरिजिनल प्राइस है 999, पर आपको इसको 450 रुपये में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, सबसे अच्छा बात इसका ये है कि आप इससे अपने मोबाइल से हॉटस्पॉट ऑन करते हैं तो आप वाईफाई डायरेक्ट कनेक्ट कर लेंगे। प्लस इसमें और एक प्लस पॉइंट है कि ये आपको हॉटस्पॉट भी देगा। जैसे कि आप मोबाइल से वाईफाई कनेक्ट मोबाइल से आप हॉटस्पॉट दिए और ये डायरेक्ट वाईफाई कनेक्ट कर लेगा। आपका कंप्यूटर में से भी आप हॉटस्पॉट दे सकते हैं और किसी और डिवाइस में वाईफाई कनेक्ट कर सकते हैं। अब फ्रेंड, चलिए अब आपको दिखाते हैं इंटेक्स का इको 6 का माउस का रिव्यू। चलिए फ्रेंड, ये भी बहुत अच्छा माउस है। फ्रेंड्स, इसका ओरिजिनल प्राइस था 199 में, पर हमको पड़ा 150 रुपीज़ में। तो फ्रेंड्स, ये भी इंटेक्स का बहुत अच्छा माउस है। फ्रेंड्स, वायरस फ्री है और बहुत केबल भी उसका बहुत लंबा है और बहुत बड़ा है, और केबल भी बहुत अच्छा दिया गया है इसमें। बस आप देख सकते हैं वीडियो में कि देखिए केबल हम पकड़े हुए हैं, कितना अच्छा केबल है। माउस भी बहुत अच्छा है। इसके अंदर एक लाइट दिया है, लाइट जलता है, रेड कलर का लाइट है, जलेगा और बहुत स्मूथ है। अगर आप गेमिंग करते हैं तो बहुत अच्छा आपको सेंसिटिव इसमें मिलता है खेलने के लिए। बहुत अच्छा माउस है, जल्दी ये ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स, देखिए कितना बड़ा वायर है, आप देख रहे होंगे। बहुत अच्छा वायर है, बहुत मजबूत भी है और स्ट्रॉन्ग भी है। स्ट्रॉन्ग माउस है, इंटेक्स का है। 150 रुपीज़ आपको पड़ेगा। अच्छा माउस ले फ्रेंड्स, बहुत अच्छा माउस। देखिए तार कितना बड़ा है, आपको दिखा रहे हैं। अब देखिए इसमें लाइट भी जलेगा। चलिए फ्रेंड्स, तो अब कीबोर्ड का रिव्यू करते हैं। अब ये देख सकते हैं, ये जेबियन का कीबोर्ड है जिसका आपको प्राइस पड़ेगा 250 रुपीज़। बहुत अच्छा कीबोर्ड है फ्रेंड। इसका जो वायर दिया गया है, वायर भी कम से 2 मीटर का वायर है और उसका वायर का जो तार बहुत अच्छा है। कवरिंग भी बहुत अच्छा दिया गया है और डिज़ाइन भी A1 है। और इसका जो की है सॉफ्ट की है एकदम। सारा इसका जो आपको की है सारा की चलेगा और इसमें रुपी की भी दिया गया है। आपको ज़्यादा कुछ ड्राइवर का भी इंस्टॉल करने का ज़रूरी नहीं है। आप कीबोर्ड खरीद लीजिए, डायरेक्ट प्लग इन कीजिए, USB वाला है। सबसे अच्छा कीबोर्ड है ये और बेसिक वर्क के लिए सबसे अच्छा ये कीबोर्ड है। तो आप लोग इसे ख़रीद लें। तो फ्रेंड, अगर आप लोग का मेरा रिव्यू अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड, हमारे कंप्यूटर आइडिया यूट्यूब चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। और भी इस तरह का वीडियो देखने के लिए हम लोग का यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। तो चलिए फ्रेंड्स, यही था आज का रिव्यू। पुटाना का वाईफाई कार्ड का रिव्यू हो गया, माउस का रिव्यू हो गया और कीबोर्ड का। फ्रेंड्स,